तो गर्मियों का सीज़न आ गया है तो मैंने आपके लिए ये बनाया है मिनी टेबल फ़ैन, जो कि बहुत बढ़िया चलता है। ये बढ़िया स्पीड देता है। देखो अभी आपको चला के दिखाने जा रहा हूँ और आपको बताना चाहूँगा, अगर आप वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ये हमारी इस वीडियो को शेयर करें, ताकि मैं आपके लिए और भी नए नए कंटेंट पे वीडियो लेके आता रहूँ। आगे और भी हमारी बहुत सारी वीडियोस आने वाले हैं, इसलिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों पहले मैंने एक सीमेंट और रेता ले लिया है, दोनों को अच्छे से मिक्स कर रहा हूँ। चम्मच से मिक्स करते जा रहा हूँ, मिक्स कर रहा हूँ। अभी इसमें पानी डालेंगे। देखो अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मैं पानी लेके आया हूँ, अब मैं इसमें पानी डालने जा रहा हूँ। अभी धीरे धीरे करके थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए ये। लो अब इसमें मैंने पानी डाल दिया। अब अच्छे से एक साइड से मिक्स करेंगे। देखते जाओ गाइस इसका क्या बनेगा। अच्छे से मिक्स हो रहा है, मिक्स कर रहे हैं, मिक्स कर रहे हैं अच्छे से। आधा मिक्स हो गया, थोड़ा सा और रहता है मिक्स करने को अभी हमारा। अभी अब जल्दी से मिक्स कर देंगे। ये भी हो गया मिक्स। अब हमने इसमें स्टैंड के तौर पे ये पाइप लगा दिया है और एक नीचे तार रख दिया है, जिसमें कि हमने सीमेंट और रेता मिक्स किया, मिक्सर डाल दिया और इसमें हम रख रहे हैं। पहले हम अच्छे से इसमें डाल देंगे ताकि हमारा स्टैंड मजबूत रहे, गिरे ना। अच्छे से इसमें हम सीमेंट भर रहे हैं, भर दिया हमने अच्छे से और अच्छे से बैठा देंगे इसको हम। देखो अच्छे से भर दिया, चारों तरफ से हम दबा के अच्छे से बैठा देंगे। बैठा दिया हमने, फिर से पानी डाला। अब थोड़ा सा सीमेंट रेता और लेंगे और इसमें डाल देंगे, चारों तरफ से डाल दिया। उसके बाद देखो हम क्या करते हैं, चारों तरफ फैला लिया, अच्छे से दबा के रख दिया, कहीं ज़्यादा कम ना हो ताकि हमारा एक तरफ को ना जाए स्टैंड। हमने डाल दिया पहले अच्छे से। उसके बाद हम इसको थोड़ी देर सूखने के लिए रखेंगे। अच्छे से हमारा सीमेंट और रेता बैठ गया है तो गैस हम इसको अभी सूखने के लिए रखने जाएंगे। चलो हम इसको सूखने के लिए रखने जाते हैं। भर गया अच्छे से पहले हिला लेंगे, चारों तरफ फैल जाए। देखो अब फैल रहा है चारों तरफ, अच्छे से फैल गया। अब देखो हमने यहाँ पे रख दिया सूखने के लिए, धूप में नहीं रखेंगे। धूप में रखेंगे तो ये धीरे जो सीमेंट और रेता है ये फट जाएगा, इसमें दरार आ जाएगी, इसलिए हमने धूप में नहीं रखा, छाँव में रखा है। अब अच्छे से सूख जाएगा, सूखने देते हैं इसको। सूख गया गाइस, देखो अच्छे से सूख गया। एक दिन बाद तो हमने ढक्कन लिया, ढक्कन में छेद करके बराबर से इसको ढक्कन लगा दिया है। हम ढक्कन को चारों तरफ से अच्छे से लगा देंगे ताकि ढक्कन कहीं से ख़राब ना बैठे। ढक्कन लगा दिया। अब देखो गाइस ये मैंने इसका लिंक में डाल दूँगा, सॉरी इसकी वीडियो में डाल दूँगा कि मैंने ये कैसे बनाया था सपोर्ट करने के लिए। ये मैंने मोटर ली है 555 की, 12 वोल्ट की मोटर है 555। और मैंने ये नट बोल्ट लिए, इससे कि मैं कस रहा हूँ। इसको पहले मैं अच्छे से कस दूँगा, एक साइड से पहले मैं कस रहा हूँ। अच्छे से मोटर सही से बैठाने के बाद मैं एक तरफ से कस दूँगा। देखो अब मैं कसते जा रहा हूँ, एक तरफ से मैंने कस दिया है, अब मैं दूसरी तरफ से कसूँगा इसको। पहले मोटर आप देखना आपकी अच्छे से बैठनी चाहिए, तभी आपका स्टैंड बढ़िया बनेगा और पंखा आपका बढ़िया चलेगा। अब दूसरी तरफ से मैं कसने जा रहा हूँ इसको। दूसरी तरफ से भी मैंने पेच लगा दिया है और अब मैं कस रहा हूँ। जल्दी है, अब मैं दूसरी तरफ से भी कस दूँगा इसको, बैठ जाए। पहले ये अच्छे से बैठ गया। अब मैंने पेचकस उठाया, पेचकस से मैंने 2 बार घुमाया, तीसरी बार घुमाया। अब अच्छे से पेचकस से इसको भी कस दिया है। अब वायरिंग और प्रोपेलर लगाना रह गया है, बस वायरिंग करनी पड़ेगी पहले हमें। तो हम पहले वायरिंग करेंगे और प्रोपेलर लगाएंगे। तो चलो हम पहले प्रोपेलर लगा देते हैं। ये हम प्रोपेलर ले आए मोटर का, अच्छे से मैं ले आया इसको। अब इसको मैं लगा रहा हूँ, लगाने के बाद अच्छे से इसको भी कस देंगे। देखो इसको भी कस दिया है मैंने अच्छे से। अब हमारी ओनली वायरिंग रह गई है, वायरिंग भी कर देंगे अब थोड़ी देर में।
देखो कितना बढ़िया घूम रहा है। तो हम अब वायरिंग करते हैं। घुमा के देख लिया मैंने अच्छे से। अब मैंने यहाँ से उठाया, लो वायरिंग भी कर दी गाइस मैंने। अब थोड़े से टेप लगा रहे हैं ताकि नीचे से मजबूती बनी रहे। वायरिंग कर दी गई है मेरी तरफ से। अब मैं आपको चला के दिखाऊंगा। मैंने इसको चलाने के लिए गाइस अभी टेप लगा रहे हैं, स्विच लगाया पीछे मैंने इसके। आपको स्विच नहीं दिख रहा होगा, जल्दी मैं आपको स्विच भी दिखाऊंगा कि मैंने स्विच कहाँ लगाया, ऑन ऑफ स्विच कहाँ पे लगाया है। देखो यहाँ पीछे लगा है साइड में ऑन ऑफ स्विच, जो कि मैं आपको ऑन ऑफ करके दिखा रहा हूँ। वायरिंग भी कर दी। वायरिंग नॉर्मल है गाइस, वायरिंग में कुछ ज़्यादा नहीं है। देखो यहाँ पे स्विच लगा हुआ है, ये मैंने डाटा केबल यूज़ किया है जो कि यहाँ थोड़ा सा कटा हुआ था। यहाँ पे मैं टेप कर दूंगा। अभी मैंने थोड़ा सी ब्लैक टेप ली है जिससे काट कर मैं इस डाटा केबल पे लगाने जा रहा हूँ ताकि कहीं से और कट ना रहे। मैंने यहाँ पे ये लगा दिया, अच्छे से लगा दिया है। अब मैं आपको चला के दिखाऊंगा कुछ देर में। यहाँ पे भी टेप लगा देता हूँ ताकि वायर खींची ना जाए। अच्छे से पहले नीचे से घुमा के अच्छे से टेप लगा देंगे ताकि मजबूती बनी रहे हमारी पंखे की। कैंची से मैंने काट दिया टेप को और अच्छे से टेप को चिपका दूंगा मैं। लो गाइस, अब मैंने टेप को भी चिपका दिया है। अब देखो मजबूत हो गया हमारा स्विच भी मजबूत हो गया, पंखा भी मजबूत हो गया और मोटर की भी मजबूती बन गई है। तो गाइस अब आपको चला के दिखाने की देरी है बस। पहले मैं हाथ से घुमा के देख रहा हूँ कहीं हमारा पंखा फंस तो नहीं रहा है चलने में मोटर में, इसलिए। अब मैं लेके आता हूँ 12। अब मैं अपने मोबाइल का एडेप्टर लेके आया हूँ जिससे कि मैं आपको चला के दिखाऊंगा। ये मैंने अपने मोबाइल का एडेप्टर लिया है 67 वाट का, जिससे कि मैं आपको चला के दिखाऊंगा। आपके पास इससे कम वाट का भी एडेप्टर है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, उससे भी चल जाएगा। तो अभी मैं आपको चला के दिखाता हूँ। जहाँ पे हमारे घर में प्लग लगा हुआ है वहाँ पे हम, जहाँ पे बिजली का बोर्ड लगा है वहाँ पे हम चला के दिखाएंगे इसको। और मैं ले आया हूँ जहाँ पे बोर्ड लगा हुआ है, यहाँ से मैं आपको आसानी से चला के दिखा सकता हूँ। देखो तो अभी मैंने लगा दिया है एडेप्टर, बस अब मैंने स्विच दाबना है तो ये चल जाएगा। लो गाइस, आपके लिए स्विच दाब दिया, पंखा चल गया। देखो कितनी स्पीड में चल रहा है ये। आपको ऐसे नहीं पता लग रहा होगा, हवा बहुत ठंडी ठंडी दे रहा है, आपको ऐसे पता नहीं लग पा रहा होगा। तो मैं भी आपको कुछ इसके सामने उड़ा के दिखाता हूँ जिससे कि आपको पता लगे कि हाँ पंखा बहुत बढ़िया तरह से चल रहा है। देखो और मैं कुछ लेके आता हूँ आपके लिए जो कि आपको दिखाऊंगा उड़ा के इसके सामने, जिससे कि आपको पता लगे कि हाँ पंखा बढ़िया तरीके से चल रहा है। स्पीड बहुत चल रही है इसकी, आप देख ही रहे हो वीडियो में पंखा कितना बढ़िया तरह से चल रहा है। तो अभी पहले कुछ लेके आना पड़ेगा आपके लिए जो इस पंखे के सामने उड़ा के दिखाऊं कैसा चल रहा है पंखा। ये लेके आया मैं, देखो उड़ा के दिखा रहा हूँ। इससे आपको पता लग रहा होगा हवा कितनी मस्त आ रही है, हवा बहुत बढ़िया आ रही है। तो आप लोग देख ही सकते हैं कितने बढ़िया तरीके से ये उड़ रहा है लिफाफा पंखे के सामने, जिससे कि आपको पता लग रहा है हवा कितनी बढ़िया दे रहा है ये मोड जो हमने टेबल फैन बनाया है। अब वीडियो को जल्दी से आप लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को शेयर कर दें। और भी आगे नई वीडियोस आने वाली हैं जो